देखती आंखों सुनते कानों को शाज़िया का सलाम पहुँचे। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे, अपने घरों में खुशबाश होंगे। लो जी, ये लगता है गर्मी आ गई है। अहमद साहब कह रहे हैं मैंने लस्सी पीनी है, और पार्क से आते हुए दही लेके आए हैं, तो कह रहे हैं मुझे लस्सी बना के दो। मैं कहा अच्छा मैं लस्सी बना देती हूँ। तो ये शक्कर की मैं लस्सी बनाऊँगी, चीनी नहीं डाल रही, इसमें मैंने शक्कर ऐड की है। अभी बस इसको जल्दी से मैं ग्राइंड कर दूँगी। वो पुराने तरीके अब नहीं ना हो रहे, अब मधानी से नहीं होता, शोल्डर में ही पेन शुरू हो जाती है। तो मैंने कहा चले मैं ना इसी में ही ग्राइंडर में ही बना देती हूँ। बस अभी शेक करके तो फिर इनको देती हूँ। लस्सी रेडी हो गई है। जी अभी अहमद साहब को दे देती हूँ। आज नाश्ते में पराठे बन रहे हैं, चाय पराठा साथ। कल जो पालक बनाई थी, अहमद साहब पालक खाएंगे पराठे के साथ। मैं नाश्ते में सालन नहीं खाती, मैं चाय के साथ ही खाऊंगी। ये देखें जी, छोटे छोटे से लच्छेदार पराठे। साथ ही इधर चाय भी बन रही है, गोल्डन सी चाय भी तैयार है। अहमद साहब को नाश्ता मिल गया है। अहमद साहब फ़ोन रख देंगे तो खाएंगे। अहमद साहब बिस्मिल्लाह करें। ये देखें जी, गर्मा गर्म लच्छेदार पराठे साथ चाय। आज चाय पराठा चलेगा, आज साथ कुछ नहीं, आज देसी वाला नाश्ता। आज लंच में बनाने लगी हूँ ये लाल लोबिया। इसकी बड़ी अफादियत होती है, ये सेहत के लिए बड़ी अच्छी चीज़ है, सैलड में भी यूज़ होता है, लेकिन आज मैं इसका सालन ही बनाऊँगी। सैलड साथ दूसरी सादी सैलड बनाऊँगी, खीरे और मूली वगैरह। तो अभी बस ये ना लोबिया को, इसको मैंने 2 घंटे के लिए सोक करके रखा था। ये बड़ा अच्छा सा अभी फूल गया है ना, सही हो गया ये देखें। तो अभी इसको मैं बस ये पकने के लिए रखती हूँ। लहसुन अदरक जो है वो मैंने काट लिया है, इसको जल्दी से मैं ग्राइंड कर लूँ, फिर मैं सारे मसाले डाल के तो लोबिया पकना रखती हूँ। प्रेशर कुकर में मैंने लोबिया ऐड कर दिया है, साथ ही एक दरमियाने साइज़ की प्याज डाली है, एक मैंने टमाटर डाला है। इसमें ज़्यादा टमाटर नहीं अच्छे लगते, इसका अपना टेस्ट फिर नहीं आता लोबिया का। तो अभी इसमें मैं स्पाइसेस ऐड करने लगी हूँ। 1 टीस्पून मैंने हल्दी डाली है, 1 चम्मच रेड चिली पाउडर का, और 1 चम्मच ही पिसा धनिया मैंने इसमें ऐड किया है। लहसुन अदरक का जो पेस्ट है वो भी 1 चम्मच इसमें डाल रही हूँ मैं। अभी बस इसको ये थोड़ा गर्म हो जाए तो फिर इसे मैं वेट लगाऊंगी। प्रेशर कुकर में बना रही हूँ, तो बस इसको 5-10 मिनट का वेट लगेगा, तो ये गल जाएंगे, फिर हम इसे भूनेंगे। प्रेशर कुकर मैंने बंद कर दिया, वेट लगा दिया है, बस ये 10 मिनट तक हो जाएंगे। जब तक लोबिया गलता है मैं सैलड बना लूँ। सलाद छील रही हूँ। मैं कहा जल्दी से जितनी देर ये लोबिया हमारा तैयार होता है उतनी देर सलाद बना लेती हूँ, एक काम हो जाएगा। बस मैंने छील के तो इसको जल्दी से बस स्लाइसिस कट कर रही हूँ। लीजिए, ये भी रेडी हो गया। बस खाने से कोई 5 मिनट पहले इस पर मैं नमक और काली मिर्च डालूँगी।
लोबिया बहुत अच्छे से गल गया था। अभी इसमें मैं बस हल्का सा भून रही हूँ ताकि ये ऑयल छोड़ दे। इसके बाद हम इसमें हस्बे ज़रूरत जो है वो थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखेंगे। तो इसे आप बॉयल राइस के साथ भी खा सकते हैं, रोटी के साथ भी ये बहुत अच्छे लगते हैं। देखिए ऑयल इसने छोड़ना शुरू कर दिया, ऊपर ऑयल आना शुरू हो गया। बस इसको थोड़ा सा और मैं भूनूंगी, फिर इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करती हूँ। ये बहुत अच्छे से भुन गए थे, इसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है। अब इसे मैं 10 मिनट के लिए दम पे रख दूँगी, फिर इसका रोगन ऊपर आ जाएगा। फिर हरी मिर्चें डालेंगे, हरा धनिया डालेंगे और ये रेडी है। हमारा मज़ेदार सा लोबिया तैयार हो गया है। बहुत मज़े की खुशबू उठ रही है, इतने मज़े की महक उठ रही है ना। और इसकी रंगत देखें कि बहुत मज़े के ये लग रहे हैं। ये देखें, मैंने इसको गाढ़ा गाढ़ा ही रखा है। हरी मिर्चें और हरा धनिया मैंने ऐड कर दिया, इसमें पिसा हुआ गरम मसाला भी ऐड किया है। अभी बस ये रेडी है। अभी मैं राइस बॉयल करूँगी। सैलड मैंने ऑलरेडी बना ली है, भी रेडी हो गए हैं। दम पे मैंने इस पर हरी मिर्च डाली थी, इससे बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाती है चावलों में से ना। तो ये बहुत मज़े के खुशबू उठ रही है। अभी बस ये रेडी है जी। तो शाज़िया की फैमिली खाना माशाल्लाह रेडी है। देखें माशाल्लाह चावल भी और ये लोबिया कितना मज़े का लग रहा है, बहुत टेस्टी बना है। इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू।